विंटर का समय है। बहुत सारे मरीज़ हमारे पास आ रहे हैं जिनको कोई ना कोई सांस की दिक्कत, बुखार, खांसी, ज़ुकाम होए जा रहा है। अगर आपके घर में या आपके आस-पड़ोस में ऐसा कोई भी व्यक्ति है जिनको बहुत ज़्यादा खांसी है, ज़ुकाम है, रात को सोते वक़्त सांस नहीं आती है या तो बुखार टूटता नहीं है, ऐसी कोई भी स्थिति होती है तो आप रुकिए मत, तुरंत इनको इमरजेंसी ले आइए। इनका इलाज करना ज़रूरी है क्योंकि विंटर में ऊपर से हमारे पॉल्यूशन के साथ-साथ बहुत ज़्यादा सीओपीडी या अस्थमा या रिएक्टिव एयरवे डिज़ीज़, जिनको हम बोलते हैं कि फेफड़ों के छोटे नलियों की डिज़ीज़, इनकी वजह से तकलीफ़ें बढ़ सकती है। ऐसी कोई स्थिति होती है तो प्लीज़ रुकिए मत, क्योंकि जितना ज़्यादा लेट आएँगे आप उतना तकलीफ़ बढ़ेगी। अगर ऐसी कोई तकलीफ़ आपके घर पे हो तो आप कभी भी मैक्स की इमरजेंसी ले आइए, हम आपको मदद करने के लिए तैयार हैं।